नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने इस यूट्यूब चैनल IQ मैथ में। दोस्तों आज हम बात करेंगे मिक्सर एंड एलिगेशन। तो ठीक है दोस्तों, वीडियो के पहले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। वीडियो में पहला क्वेश्चन क्या बोल रहा है, एक बस एजेंसी में 108 बस है। उसने कुछ बस 9% लाभ पर तथा शेष बस 36% लाभ पर बेची। कुल मिलाकर उसे 17% का लाभ हुआ। 36% लाभ पर बेची गई बसों की संख्या ज्ञात करना है। ठीक है दोस्तों, पहले क्या बोल रहा है, 36% लाभ पर और कुछ 9% लाभ पर। ठीक है, दो बसें हैं। पहली को क्या कर रहा है, 9% लाभ पर बेच रहा है और दूसरी को 36% लाभ पर बेच रहा है और कुल मिलाकर उससे 17% का लाभ होता है। और टोटल कितने का लाभ हो रहा है, उसको 17 का लाभ हो रहा है बोल रहा है। ठीक है, तो 36 में से 17 को माइनस कर देंगे। 36 में से 17 को माइनस करेंगे तो कितना बचेगा, 19। और 9 में से 17 को माइनस कर देंगे तो कितना बचेगा, 8। ठीक है, तो इनके बीच रेशियो कितने का आ गया, 9 19 रेशियो 8। ठीक है, इस 19 रेशियो और 8 को जोड़ दूंगा। इस 19 प्लस 8 को जोड़ दूंगा तो कितना हो जाएगा हमारा, 19 और 8 को जोड़ दूंगा तो मैं 23 हो जाएगा, 27 हो जाएगा। ठीक है, सॉरी 27 हो जाएगा, 27 रेशियो हो जाएगा। और 27 रेशियो बराबर कितना दिया है, 108 दिया है। ये देखो क्वेश्चन में, एक बस एजेंसी में 108 बसें हैं तो कितना दिया, 108। 27 रेशियो बराबर इतना, तो एक रेशियो बराबर कितना, 27 चौके होता है 108। ठीक है, एक रेशियो का मान आ गया 4। हमको पूछ क्या रहा है, 36% लाभ पर बेची गई बसों की संख्या ज्ञात करना। 36% लाभ पर बेची गई बसों की संख्या कितनी है, ये 8 है। तो बस 36% बस वाली संख्या की निकल जाएंगी। ठीक है, 8 × 4 करूँगा तो कितना होगा, 8 × 32। ये आपका आंसर आ जाएगा। कौन से ऑप्शन में दोस्तों, ऑप्शन बी में है, ये इसका आंसर हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। दोस्तों हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है, एक आदमी दूध को क्रय मूल्य पर बेचने का वादा करता है, परंतु वह उसमें पानी मिला देता है और 25% का लाभ कमाता है। मिश्रण में पानी का प्रतिशत ज्ञात करना है। ठीक है, तो क्वेश्चन में दूध और पानी की बात चल रही है। ये दूध है, ये पानी है। ठीक है, 25% की फ्रैक्शन वैल्यू कितनी हो जाएंगी, 25% का लाभ कमा रहा है, मतलब 25/100 करूँगा तो 25 एकम 25 और 25 चौके हो जाएगा 100। तो एक लाभ हो जाएगा और ये CP हो जाएगा, मतलब क्रय मूल्य। ठीक है, तो क्रय मूल्य मतलब दूध कितना हो जाएगा, 4 और पानी कितना हो जाएगा, 1। ठीक है, अब बोल रहा है क्वेश्चन में मिश्रण में पानी का अनुपात ज्ञात करो। तो टोटल मिश्रण कितने का हो जाएगा, टोटल मिश्रण कितने का, 4 और 1 जोड़ देंगे तो 5 का। ठीक है, इसमें पानी का रेशियो पूछ रहा है तो पानी कितना है, 1। तो ये सीधे निकाल लूँगा, 1/5 × 100 कर दूंगा। 5 से कितने बार में कट जाएगा, 5 दूनी 10, 20 बार में। तो कितना आ जाएगा दोस्तों, पानी का प्रतिशत 20%। ये इसका आंसर हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, ये कौन से ऑप्शन में, ऑप्शन बी में है, तो ये इसका आंसर हो जाएगा। हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है दोस्तों, दो बर्तनों में दूध और पानी का मिश्रण है। पहले बर्तन में दूध 90% है और दूसरे बर्तन में दूध 40% है। दोनों बर्तनों को किस अनुपात में मिलाया जाए ताकि मिश्रण में 70% दूध हो। ठीक है, तो ये पहला बर्तन है हमारा और ये दूसरा बर्तन है। पहले बर्तन में दूध कितना है, ये भी दूध, ये भी दूध। पहले बर्तन में दूध है 90%, दूसरे में 40 और टोटल कितना है 70। तो
70 में से 40 गया तो कितना बचेगा 30, और 90 में से 70 गया तो 20। ये शून्य से ये शून्य गया, तो रेशियो कितना आ गया इसका, पूछ ही रहा है ना, तो रेशियो कितना जाए, किस अनुपात में बोल रहा है, तो 3:2 में आ जाएगा इसका आंसर दोस्तों। अनुपात में पूछ रहा है तो ये इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों। ठीक है, हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। कौन से ऑप्शन में दोस्तों, ऑप्शन बी में ये इसका आंसर हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है दोस्तों, 2 बर्तन में दूध और पानी का अनुपात क्रमशः 9:1 व 2:3 है। दोनों बर्तनों को किस अनुपात में मिलाया जाए ताकि मिश्रण में दूध पानी का अनुपात 7:3 हो जाए। ठीक है, क्या बोल रहा है, 2 बर्तन दिए, ये हमारा पहला बर्तन है, ये हमारा दूसरा बर्तन है। ठीक है दोस्तों, क्या बोल रहा है, पहले बर्तन में दूध और पानी का अनुपात कितना है, 9:1 है। पहले बर्तन में कितना है, 9:1 है, और दूसरे में कितना है, 2:3 है। इसमें दूध और पानी है। ठीक है, दूध कितना है 9, पानी कितना है 1, इसमें भी दूध और पानी है, पानी, तो मैं दूध ले लेता हूँ। दूध लेने से मेरा आंसर आ जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो पहले बर्तन का दूध ले लूँगा, कितना है 9 है, टोटल मिश्रण कितने का 10 का, तो 9/10, ये पहले बर्तन की बात हो रही। ठीक है, 9/10 पहले बर्तन की। दूसरे से भी दूध ले लूँगा, दूसरे में दूध कितना है 2, टोटल मिश्रण कितने का है 5 का, और कुल मिला के मिश्रण हमारा कितना है 7:3 है। इसमें भी दूध और पानी, तो इसमें से भी दूध ले लूँगा। ठीक है, देखो 7:3 है, टोटल मिश्रण कितने का 7 और 3 10 को जोड़े तो टोटल मिश्रण है 10 का, दूध कितना है उसमें 7 है, तो 7/10, 2 7/10 माइनस 2/5, 7/10 माइनस 9/10, इसमें से इसको माइनस करूंगा, इसमें से इसको माइनस करूंगा। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों मैं इनका हर समान करने के लिए क्या करूंगा, इसमें 2 का गुणा कर दूंगा, तो देखो ये भी 10 ये भी 10, तो इसमें ऊपर में भी 2 का गुणा कर दूंगा। अब देखो दोनों का हर समान हो गया, 7/10 माइनस 2 दूनी 4/10, अब डायरेक्ट मैं इसको माइनस कर सकता हूँ। ठीक है, ये 7/10 माइनस 9/10, इसका भी हर समान है, इसका भी हर समान है, तो डायरेक्ट ये माइनस हो जाएगा दोस्तों। ठीक है, हर सेम है तो अंश माइनस हो जाएंगे, तो 7 में से 4 जाएंगे तो कितना बचेगा 3 अनुपात, ये भी सेम है, कितना हो जाएगा 2, ये 10 से ये 10 गया, आंसर कितना आ गया 3:2, इसका आंसर आ जाएगा दोस्तों। ठीक है, ये कौन सा ऑप्शन में दोस्तों, ये इसका आंसर हो गया। ठीक है, 3:2 ए में है, तो ये इसका आंसर हो जाएगा। तो ये थी दोस्तों आज की हमारी वीडियो। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो इसे लाइक शेयर और कमेंट करें, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। धन्यवाद।